तो दोस्तों ये एम्पलीफायर है जो बनाया हुआ है, इसका आगे का ये लुक है। उसका अंदर का लुक मैं बाद में बताऊंगा। ये यहाँ पर ऐसा है, ये उसका पीछे से लुक है। ये पूरा प्री एम्पलीफायर है जिसमें मैंने ये ऑप्टिकल का सुविधा लगाया है और इसमें ये सब आउट का भी सुविधा लगाया हुआ है। उसमें सब आउट भी है, ऑप्टिकल भी है, सब आउट भी है उसके अंदर। तो ये इस तरह से ये पूरा बनाया है। ये वॉल्यूम है, ये ट्रबल है, ये बेस है, ये सब ऊपर का फ्रीक्वेंसी कंट्रोलर है, ये सब ऊपर का वॉल्यूम है। हेलो दोस्तों, मैंने ये एम्पलीफायर बनाया है दोस्तों। ये एक नई तरह का मैंने एक्सपेरिमेंट किया है उसके अंदर, जिसके अंदर मैंने एक प्री एम्पलीफायर पांच ट्रबल वाला प्री एम्पलीफायर यूज़ किया है और एक सब वूफर का किट लेके सब वूफर का प्री एम्पलीफायर यूज़ किया है और एक डिजिटल ऑप्टिकल वाला यूज़ किया है जो मैं आपको दिखा देता हूँ। ये वॉल्यूम है उसका, ये उसका ट्रबल है, ये उसका बेस है, ये बेस फ्रीक्वेंसी सेट करने का पोटेंशियोमीटर है, ये बेस का वॉल्यूम के लिए पोटेंशियोमीटर है और ये बैंगवुड से मैंने ख़रीदा हुआ MP3 प्लेयर है दोस्तों। ये उसका पूरा अंदर का लुक है दोस्तों। ये वास्ट कंपनी का बेस के लिए बनाया, सब ऊपर के लिए बनाया हुआ बोर्ड है जो मैंने यूज़ किया है और उसके पोटेंशियोमीटर मैंने यहाँ पर लगा दिए हैं और बीच में है वास्ट कंपनी का जो बड़ा वाला आता है वो बोर्ड है, वास्ट ट्रबल वाला। और ये ऑप्टिकल के लिए एक कन्वर्टर मैंने लगा दिया है यहाँ पर और उसमें RCA पिन का कनेक्शन मैंने ये बोर्ड के साथ में, बोर्ड के इनपुट से जो वायर आता है उसके अंदर मैंने उसका इनपुट दे दिया है और यहाँ 3 स्विच लगाया है। एक है जिससे हिसाब से जो बास ट्रबल के बोर्ड से जो इनपुट आता है उसके साथ में जो वायर लगाया है सब ऊपर के इनपुट में जाता है, तो दोनों मिक्स मुझे नहीं करना था, इसलिए मैंने एक यहाँ सेपरेट स्विच लगा दिया है। ये स्विच लगाया है जो वो 3 वे स्विच है जो ऊपर करने से ऑक्सिलिटी से डायरेक्ट आवाज़ उसके अंदर ये प्री एम्पलीफायर में जाता है और नीचे करने से जो ऑक्सिलिटी का आवाज़ बंद हो जाता है और ये ऑप्टिकल आवाज़ है डायरेक्ट प्री बेस ट्रबल के बोर्ड के अंदर वो चला जाता है। इस तरह से पूरा जुगाड़ मैंने बनाया है और यहाँ से ये बोर्ड के अंदर सुविधा है 15015 डायरेक्ट ये बोर्ड के अंदर आप दे सकते हो, इसलिए ये ट्रांसफार्मर लगाने का ज़रूरत नहीं है। तो एक ट्रांसफार्मर से ये 2 बोर्ड आराम से चला सकते हैं, ऐसी वास्ट कंपनी वाला ने सुविधा दिया हुआ है। और दोस्तों पीछे दिखा देता हूँ मैं, पीछे उसमें मैंने ये पहला वाला है, ये आउटपुट है जो जिस एम्पलीफायर में जाता है, दूसरा ऑक्सिलिटी है, इनपुट है, तीसरा है ये सब ऊपर में आउटपुट देने के लिए है, प्री आउटपुट। ये ऑप्टिकल वाला है जिससे ऑप्टिकल आप अंदर दे सकते हैं, टीवी से देना है आदि और कुछ और चीज़ से ऑप्टिकल देना है तो यहाँ से आप दे सकते हैं। ये पहला स्विच है, ये उसको टर्न ऑन करने के लिए है। दूसरा स्विच है ये ऑप्टिकल और ऑक्सिलिटी के लिए है। तीसरा स्विच है ये सब ऊपर के अंदर ऑडियो का आवाज़ जाने के लिए लगाया है मैंने। इस तरह से मैंने ये पूरा जुगाड़ किया है दोस्तों। तो अभी मैं उसको ऑन करके भी आपको बता देता हूँ कि कैसे ये सारा किया है मैंने।
और ये 15015 के ये चलता है, 1.5 एम्पियर का उसमें ट्रांसफार्मर है। तो अभी मैं उसमें साउंड दे के आपको बताता हूँ कि किस तरह से ये पूरा सिस्टम ये काम करता है। तो दोस्तों अभी उसका मैं साउंड चालू कर रहा हूँ। मैं उसका बेस का ऑन कर रहा हूँ। यहाँ से बेस का ऑन होगा ये। तो ये बेस चल रहा है। फिर दोस्तों मैं उसको ऑप्टिकल पर चला के आपको दिखाऊंगा। तो अभी दोस्तों मैंने ऑप्टिकल का ये स्विच यहाँ से मैं ऑन करूँगा, ऑप्टिकल ऑन हो जाएगा। देखो ये ऑप्टिकल यहाँ से ऑन हो गया। अभी ऑक्सिलरी पर ऑप्टिकल पर ये सारा साउंड ये ब्लूटूथ के द्वारा बजेगा। शीशे काला नक पाया काला चंडीगढ़ ते करके आया नहीं तेरे दासिया काला मुंडा में पंजाबी कुड़िया कहंदी ला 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 कुर्ता पजामा काला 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 कुर्ता पजामा काला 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 कुर्ता पजामा
दोस्तों इस तरह से ये साउंड था, बहुत अच्छा बजता है, बहुत अच्छा पसंद आया बनाया वो। तो दोस्तों इस तरह से ये पूरा वीडियो था। ये बास कंपनी का सब एम्पलीफायर का किट है। ये बास कंपनी का जो 800 रुपीज़ में आता है 4 IC वाला ये किट है। और ये पूरा सारा सामान उसके अंदर लगाया है। करीबन 3200 से 3500 रुपये तक का ये होता है। 3500 से 3500 के बीच में ये पूरा उसका एस्टीमेट मैंने बनाया है। क्योंकि 900 रुपये का ये बोर्ड है, ये करीबन 450 रुपये में आता है, ये 600 रुपये में आता है, ये 450 रुपये में आता है। इस तरह से ये पूरा मटेरियल आता है जिसके मैंने ये पूरा बनाया है। दोस्तों यही वीडियो था। ये एम्पलीफायर कैसा लगा ये मुझे बताना। मैं अभी उसको पैक करके थोड़ा वीडियो और शूट करके भी आपको बता देता हूँ।